अस्सलाम वालेकुम मैं हूं अक्सान आजाब देख रहे मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड अदाकारा मॉडल हुमैरा असगर अली जब से अपने फ्लैट के अंदर मुर्दा हालत में पाई गई और फिर पता चला पोस्टमार्टम के बाद कि ये डेड बॉडी तो तकरीबन आठ से नौ माह पुरानी है तो इस हवाले से नई से नई चीजें डेली बेसिस पे सामने आ रही हैं चूंकि इसका मुकदमा तो कोई दर्ज नहीं हुआ लेकिन पुलिस अपने तौर पे इसकी तहकीकात कर रही है कि पता चलाया जाए कि असल क्या मामला है और कई महीने डेड बॉडी फ्लैट के अंदर पड़ी रही किसी को ना तो स्मेल आई ना किसी ने इस हवाले से कोई कंप्लेन की और हुमेरा के जो खानदान के लोग हैं वो भी उससे रबते में नहीं थे हुमेरा असगर अली के फ्लैट के दरवाजे को अंदर से कुंडी नहीं लगी हुई थी बल्कि ऑटो लॉक के जरिए जो लकड़ी का दरवाजा है वो बंद किया गया था वॉशरूम की एक खिड़की खुली हुई थी और हुमैरा जिस भी तरीके से उनकी मौत हुई है वो उस वक्त क्या काम कर रही थी इस हवाले से डीआईजी साउथ कराची क्या बताते हैं ये आगे चल के आपसे वीडियो में शेयर करूंगी सात अक्टूबर के रोज आखिरी कॉल पांच बजे हुमेरा की तरफ से की गई और ये जो कॉल है ये किसको की गई थी हमेरा का जो वकील है जो कि 2019 से लेकर 2024 तक फ्लैट के जो मामला चल रहे थे फ्लैट का जो तनाजा चल रहा था उसके लिए अदालत में पेश होते रहे लेकिन अब वो वकील गायब है उनका भी पता चलाया गया है कि वो कौन है और उनको इस ये जो तहकीकात हैं इनमें शामिल किया जाएगा दस अक्टूबर को किन दो अफराद ने कॉल्स की थी हुमैरा को लेकिन वो कॉल्स अटेंड नहीं हुई अली जफर की दुबई में हुमैरा असगर अली के साथ एक शर्मनाक हरकत सामने आई है वो क्यों हुमैरा को दुबई लेके गए और फिर वहां क्या सारा मामला हुआ था हुमैरा ने अपने दोस्तों को इस हवाले से क्या चीजें बताई थी ये भी आगे चल के आपसे शेयर करूंगी सीसीटीवी टीवी और फ्लैट के नीचे दुकानदार ने कुछ चीजें बताई हैं वो क्या कहते हैं क्या इंशाफात मजीद इस केस में हुए हैं घर की मुलाजमा जो कि गायब थी हुमेरा के फ्लैट में काम करने वाली मुलाजमा कई दिनों से गायब थी जब से बिलखसूस मिली थी लेकिन जैसे ही पुराने चौकीदार को बुलवाया गया और पुलिस ने तहकीकात शुरू की तो ये मुलाजमा का पता चल गया है मुलाजमा को बहुत जल्द पुलिस का कहना है कि शामले तफ्तीश किया जाएगा क्योंकि हुमेरा के घर ये मुलाजमा काम वगैरह करती थी और कब ये उससे मिली आखिरी इसकी कब मुलाकात हुई किस दिन ये उसके घर गई थी ये तमाम चीजें इस मुलाजमा से जानी जाएंगी और ये क्यों गायब है इसे बल्कि खुद सामने आके तमाम मामला जो भी थे पहले रोज ही कोई कंप्लेन दर्ज करवानी चाहिए थी हैरत की बात यह है चौकीदार हो या मुलाजमा या कि दुकानदार वगैरह जिनसे के डेली जिन बेसिस पे हमारा चीजें वगैरह भी खरीदती थी किसी ने भी इस हवाले से कोई कंप्लेन दर्ज नहीं करवाई है व्हाट्सएप चैट को मुकम्मल डिलीट कर दिया गया है दोनों मोबाइल्स में से जो व्हाट्सएप चैट डिलीट की गई है उसके लिए पुलिस इस वक्त क्या चीज़ें कर रही है ये जो डिलीट शुदा चैट है ये किसी तरीके से रिकवर हो और फिर बहुत सी चीज़ें उससे सामने आएंगी आठ जुलाई को इतिहाद कमर्शियल एरिया डिफेंस यहाँ से डेड बॉडी मिलती है एक फ्लैट में से हुमेरा की किराए की अदम अदायगी पर मालिक मकान ने एक अदालती बेल्फ का इंतजाम किया था जब ये आठ जुलाई को पहुंचते हैं दरवाजा खोलते हैं तो आगे एक डेड बॉडी पड़ी होती है अब इस फ्लैट के दरवाजों के हवाले से एक चीज सामने आई है जिसे के पहले छुपाया गया था लेकिन अब डीआईजी आई साउथ जो हैं वो क्या बताते हैं कि ये जो दरवाजे थे क्या है? ये वाकई ही अंदर से कुंडियां लगाई गई थी जैसे कि शकुको शुभात का इजहार किया जा रहा था कि दरवाजे खुले हुए थे या कि उन्हें लॉक लगाया गया था अंदर की तरफ से तो जो असल मामला है वो मैं आपसे शेयर करती हूँ जो हमेरा का बेसिकली फ्लैट है देखा जाए तो दो दरवाजे वहां पे मौजूद हैं एक लोहे का दरवाजा और लोहे के दरवाजे के बाद एक लकड़ी का दरवाजा लगा हुआ है लेकिन जो लोहे का दरवाजा है वो इस तरीके से बनाया गया है कि हाथ के जरिए अंदर जो दूसरा लकड़ी का दरवाजा है उसके साथ कुछ नोटिस भी चस्पा किए गए हैं यानी कि वहां से हाथ के साथ ही लोहे की जो दरवाजे की कुंडी है उसे बा आसानी खोला जा सकता है तो ये जो दरवाजा है ये ना तो कोई इतना सिक्योरिटी वाला है कि इसे अंदर जाके खोला गया बल्कि उस दरवाजे को बाहर से ही पुलिस वालों ने ओपन कर लिया था क्योंकि वहां कि दरवाजा आराम से ओपन हो सकता है बाहर खड़े होके उसके बाद जो अंदर एक लकड़ी का दरवाजा लगा हुआ था लकड़ी के दरवाजे को ऑटो लॉक लगा हुआ था जैसे कि अमूमन लकड़ी के, के दरवाजे होते हैं और अगर कोई घर से बाहर निकल रहा है तो उसको सिर्फ दबाना होता है लॉक को और आप बाहर निकल जाए तो ऑटोमेटिकली डोर बंद हो जाता है अंदर से इस दरवाजे को कोई कुंडी नहीं लगी हुई थी हालांकि इसके साथ कुंडी लगी हुई है इस दरवाजे के साथ लेकिन वो कुंडी खुली हुई थी सिर्फ ये ऑटो लॉक जो है लकड़ी के दरवाजे का वो बंद किया गया था जिसको के वहां पे फिर फौरी तौर पर कटवाया गया इस दरवाजे को उस एरिए को और फिर इसे ओपन किया गया है तो जब अंदर दाखिल होते हैं बताया ये जाता है कि जो वॉशरूम है उसका दरवाजा खुला हुआ था और वॉशरूम की खिड़की भी खुली हुई थी और बालकनी भी ओपन थी जो कि बेडरूम की थी ये जो बालकनी वगैरह है ये कोई इस तरह की नहीं वहां पे लगी हुई कि इनको कोई लॉक वगैरह लगे हुए हैं बल्कि उनका जो शीशा है उसे आसानी ओपन किया जा सकता है दो से तीन खिड़कियां उस फ्लैट की ओपन थी एक वॉशरूम की खिड़की और इसी तरह बालकनी है वो भी ओपन थी वॉशरूम का दरवाजा और खिड़की जैसे के खुले हुए थे सात अक्टूबर के रोज पांच बजे हुमैरा असगर ने एक कॉल की थी और ये हुमैरा असगर की आखिरी कॉल है जो कि व्हाट्सएप डेटा में सामने आई है सात तारीख के रोज ये कॉल की गई है और ये कॉल की गई थी टैक्सी ड्राइवर को एक ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर था जिसको के पुलिस ने तहकीकात में भी शामिल किया उससे पूछ भी की है और इस ड्राइवर ने बहुत सारी चीजें पुलिस को इस हवाले से बताई भी हैं कि हुमैरा का ज्यादातर कहाँ आना जाना था और वो किन लोगों से मिलती थी वो रेस्टोरेंट्स वगैरह में जाती थी उस हवाले से भी डिटेल बताई गई हैं और इसी तरह अगर वो वहां किसी के घर या किसी जगह पे मिलने के लिए जाती थी तो वो भी इस ऑनलाइन ड्राइवर से पुलिस को काफी पुलिस का ये कहना है ऑनलाइन ड्राइवर से तहकीकात के दौरान काफी चीजें जो हैं वो सामने आई हैं टैक्सी ड्राइवर के साथ मेरा उस रोज बाहर भी गई है यानी कि सात अक्टूबर के रोज और वो ये बताता है कि कॉल करने के बाद जब वो वहां पे पहुंचता है तो हुमैरा पहले एक मॉल पे जाती है एक शॉपिंग मॉल पे जहाँ वो तकरीबन डेढ़ से दो घंटे रुकती है और फिर वो कराची का एक मशहूर रेस्टोरेंट है वहां पे जाती हैं ड्राइवर बाहर किसी दूसरी जगह पे इंतजार करता है और दो घंटे बाद वहां से फिर हमेरा उन्हें कॉल करती हैं कि अब वो आ जाए तो वो उन्हें वहां से पिक करता है और जब उसे फ्लैट के पास लेके आता है तो वो बीस से पच्चीस मिनट गाड़ी में ही बैठी रहती है और काफी देर गाड़ी में बैठे रहने के बाद फिर वो उतर के वहां से चली जाती है यानी कि यूं लगता है जो ड्राइवर का बताना है कि को कोई इस तरह का कोई खतरा था शायद कोई जान का खतरा था जिसकी वजह से वो बहुत मोहतात थी और जब भी वो उसे छोड़ने आता था तो कुछ अरसे से वो काफी देर गाड़ी में बैठी रहती थी और इर्द गिर्द का सारा माहौल चेक करने के बाद फिर वो उतर के अपने फ्लैट की तरफ जाती थी सात अक्टूबर के रोज आखिरी आउट गोइंग कॉल इस मोबाइल से की गई है और उसके बाद फिर इसके ऊपर कोई कॉल हुमैरा की तरफ से तो नहीं की गई लेकिन पांच अफराद को फिर मैसेजेस भी किए गए हैं इन पांच अफराद में हुमैरा का भाई भी शामिल है जो कि एक तरफ दावा कर रहे हैं कि हमारी तो एक साल से हुमैरा के साथ ना तो कोई बातचीत हुई ना कोई रहा हुआ लेकिन हुमैरा की अपने भाई के साथ चैट हुई है जो कि पुलिस ने व्हाट्सएप डेटा में चेक की है इसके साथ साथ एक ब्यूटेशन है और तीन हुमैरा के दोस्त हैं जिनके साथ वो बताया जा रहा है कि जिम भी जाती थी अब ये जो जिम साथ लेके जाते थे इनको भी शामिल तफ्तीश किया गया है इनसे तहकीकात की जा रही हैं पुलिस का ये बताना है कि जो लोग बहुत ज्यादा हुमेरा के साथ आते जाते थे ये थोड़ी सी मशकूक चीज है कि वो एकदम से क्यों रुक गए और फिर उन्होंने कोई कॉल वगैरह करने के बाद ना तो कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई गुमशुदगी के हवाले से और ना इस हवाले से दीगर जो लोग थे उनको बताया कुछ शोबिस के लोगों को भी पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया है उनका ये बताना है जो कोई प्रोड्यूसर्स हैं या डायरेक्टर वगैरह हैं या जिनके साथ हमेरा मुखलिफ प्रोजेक्ट पे काम कर रही थी और उनकी ये 25 अफ़राद हैं टोटल जिनका डेटा काफी ज्यादा सामने आया है कि उन्हें बार बार फ्रिक्वेंटली कॉल्स की गई हैं उनसे मुसलसल रबते में थी हुमेरा तो इनको जब पूछा गया है तो ये बताते हैं कि हमारा तो काम से रिलेटेड जो भी मामला था हम उस हवाले से बातचीत करते थे तो कुछ लैब वगैरह भी होते थे चूंकि इंस्टाग्राम के ऊपर बहुत ज्यादा इन थी हुमेरा तो इस वजह से हमारे उसके साथ मामला थे तो जब उसका हमें फोन बंद मिला तो हमने कुछ दिन ट्राई किया लेकिन उसके बाद फिर हमने इस हवाले से कोई जांच पड़ताल करने की कोशिश नहीं की है तो ये सारी बात कहके जो उनके साथी थे जिनके साथ वो डेली बेसिस पे कई दफा करती थी उन्होंने फिलहाल अपनी जान खुलासी करवा ली है आठ अक्टूबर 2024 से 11 अक्टूबर 2024 तक हुमैरा के मोबाइल के ऊपर दो कॉल्स सिर्फ आई हैं यानी कि आठ अक्टूबर के रोज हुमैरा ने किसी की कॉल रिसीव नहीं की है तो ये बताया जा रहा है पुलिस की तरफ से कि दो कॉल्स जो की गई थी इसमें एक चौकीदार है और एक हुमैरा का करीबी दोस्त है जिन्होंने हुमैरा को कॉल्स कर रखी हैं और ये मिस्ड कॉल में है यानी इनको रिसीव नहीं किया गया है और ना ही हुमैरा की तरफ से आठ अक्टूबर से लेके ग्यारह अक्टूबर तक की कोई ना तो कॉल है ना कोई मैसेज वगैरह किया गया है और उसके बाद ये मोबाइल जो है वो बंद हो जाते हैं यानी तीन चार दिन मोबाइल ऑन रहे और उसके बाद फिर वो बंद हो गए जब उनकी यकीनन बैटरी खत्म हुई है तो पुलिस का ये कहना है कि ये जो चौकीदार है ये पुराना चौकीदार है क्योंकि नया चौकीदार अब जो आया है उसको पुराने वाले को मालिक मकान ने तब्दील कर दिया था तो अब उसकी जगह पे नया चौकीदार आया था इसलिए उससे पूछ वगैरह जब की गई तो उसे किसी भी बात का पता नहीं था पुराने चौकीदार को बुलाया गया तो उसने बहुत सारी चीजें जो है पुलिस का बताना है कि इन्वेस्टिगेशन में बताई हैं जिसमें के एक मुलाजमा के हवाले से भी कुछ डिटेल्स बताई हैं जो के हुमैरा के घर में यानी फ्लैट में आती थी काम के लिए और सारे काम वगैरह वो करती थी अब उसकी डिटेल्स वगैरह फराम कर दी गई हैं, लेकिन वो मुलाजमा अभी गायब है मुलाजमा के बारे में पुलिस का ये कहना है कि तो मुलाजमा है वो और भी एक दो फ्लैट में वहां पे काम करती थी और उनका भी काम छोड़ के जा चुकी है काफी अरसे से अब उसको पुलिस ट्रेस करेगी उससे पूछकिछ करेगी और इसी तरह हुमैरा के हवाले से पुलिस का डी साउथ का ये बताना है कि जब फ्लैट के अंदर दाखिल हुए तो वॉशरूम का चूंकि दरवाजा खुला हुआ था तो जो वॉशिंग मशीन थी उसके अंदर कपड़े मौजूद थे यानी के उस रोज लॉन्ड्री की जा रही थी अब ये लॉन्ड्री जो है ये मेरा असगर खुद कर रही थी या के ये जो उन्होंने ये मुलाजमा रख रखी थी ये कर रही थी आ, ये आप मुलाजमा पकड़ी जाएगी तो वो फिर कुछ चीजें क्लियर होंगी क्योंकि वो मशीन के अंदर कपड़े वैसे ही मौजूद हैं और कुछ कपड़े जो हैं वो एक बाल्टी में भी मौजूद हैं यानी कि वो शायद किसी सर्फ वगैरह में भगो के रखे गए हों और मशीन के अंदर भी कपड़े मौजूद हैं वहां पे नलके वगैरह चेक किए गए थे जो के बिल्कुल खुशक हो चुके थे जिससे ये लगता था कि काफी महीनों से वहां पे पानी का एक कतरा भी नहीं आया कराची में ज्यादातर जो पीने का पानी है वो खरीद कर इस्तेमाल किया जाता है तो हुमेरा बाकायदगी से पानी खरीदती थी और जिन लोगों से खरीदती थी या जो लोग पानी ऊपर उनके फ्लैट में पहुंचाते थे तो उन्होंने भी इस हवाले से कोई किसी से बात नहीं की कि वो यहाँ पे मौजूद नहीं है यानी कि जितने उनके वहां पे जानने वाले लोग थे उस फ्लैट के अंदर के वो मुलाजमा थी हाँ वो कोई चौकीदार था इसी तरह चौकीदार की खैर एक कॉल आ रही है जो कि उसने 10 अक्टूबर को की और उसके बाद उसका ये कहना है कि मैंने अगर दोबारा कुछ दिन बाद ट्राई किया तो नंबर बंद मिल रहा था और चौकीदार ने भी इस चीज की जांच पड़ताल करने की कोशिश नहीं की है के वॉशरूम का दरवाजा इसलिए खुला हुआ था कि वो कपड़ों की धुलाई का काम वहां पे हो रहा था और वहाँ पे एक खिड़की भी वॉशरूम की ओपन है बालकनी या खिड़कियों में इतनी स्पेस है कि वहां से आराम से कोई बाहर या अंदर दाखिल हो सकता है और इसी तरह जो दरवाजों की सूरत हाल है वो भी मैंने आपसे शेयर कर दी है कि जो अंदर का दरवाजा था लकड़ी का उसको कुंडी नहीं लगी हुई थी यानी उसको ऑटो लॉक था और सिर्फ लॉक से ही वो दरवाजा बंद था अली जफर की भी एक शर्मनाक हरकत सामने आ रही है, जो कि हुमैरा के अब जो जानने वाले दोस्त हैं या उनके स्टाइलिस्ट वगैरह हैं वो बता रहे हैं कि अली जफर 2024 में एक इवेंट की तकरीब में डांस परफॉर्मेंस के लिए हुमैरा को अपने साथ लेके गए जहाँ पे हुमैरा गई और उसने काफी दिन रिहर्सल भी की और एक रोज पहले ही उसे इस सॉन्ग में से ड्रॉप कर दिया गया यानी निकाल दिया गया तो हुमैरा ने अपने बहुत सारे दोस्तों को फोन करके ये बताया था कि मुझे इस सॉन्ग में से निकाल दिया गया है और किसने निकलवाया है इस हवाले से भी वो कहते हैं कि उन्होंने किसी का नाम लिया था लेकिन वो फिलहाल उस स्टार का या उस बंदे का नाम नहीं बता रहे या बंदी का नाम नहीं बता रहे कि किसने इस गाने में से ड्रॉप करवाया था लेकिन अली जफर ने वहां पे चूंकि हुमैरा को इस सॉन्ग में से फिर ड्रॉप कर दिया और उसकी जगह किसी और किसी अदाकारा को रख लिया था तो इस वजह से हुमैरा बहुत ज्यादा दिल बर्दाश्ता हुई थी और वो बाकायदा रो रो के अपने जो दो, दोस्त वगैरह हैं उनको फोन पे ये बात बताती रही हैं जिम के ट्रेनर के साथ भी की बहुत ज्यादा चैट और कॉल्स वगैरह मौजूद हैं जिम के ट्रेनर ने काफी सारी चीजें बताई और ये भी बताया कि जो तीन लोग हमेरा के साथ ज्यादातर जिम में आते थे और उनके साथ हमारा आती थी उन तक भी अब पुलिस पहुंची है और उनको भी तहकीकात में शामिल किया गया है तो इस तरह पुलिस का ये कहना है कि ये तकरीबन पच्चीस अफराद हैं टोटल जिनको हमने शॉर्ट लिस्ट किया है और इनको वन बाय वन बुलाकर तहकीकात की जा रही है पांच से छह लोगों को बुला के कर ली गई है और अभी बाकी सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर जो है एक मालिक मकान का है उसके भी बयान लिए गए हैं और इसी तरह जो सामने फ्लैट के लोग हैं उनसे की जा रही है मुलाजमा को ढूंढा जा रहा है मुलाजमा से भी बातचीत की जाएगी पूछकिछ की जाएगी कि मुलाजमा उस दिन वहां पे लॉन्ड्री कर रही थी जो कपड़े वगैरह मिले हैं कि क्या वो धो रही थी या खुद ये सारा काम कर रही थी तो फिर ये बाकी चीजें भी सामने आ जाएंगी क्योंकि पुराने चौकीदार ने यही बताया है कि ज्यादातर जो मुलाजमा है वो ही हुमेरा के काम करती थी सीसीटीवी टीवी मुकम्मल डिलीट हो चुकी हैं क्योंकि इस बिल्डिंग के अंदर तो कोई सीसीटीवी कैमरा मौजूद नहीं है लेकिन जो दूर इमारतों में दो जगह पे कैमरे मौजूद थे उनसे सीसीटीवी चेक करने की कोशिश की गई लेकिन इन दिनों की इस महीने की 2024 की सीसीटीवी वगैरह वहां दोनों कैमरों में मौजूद नहीं है जिसपे पुलिस का ये कहना है कि सीसीटीवी की मदद से बहुत सारे केसेस को सॉल्व कर लिया जाता है लेकिन ये एक ऐसा केस है कि चूंकि इसको काफी टाइम हो चुका था आठ साढ़े आठ माह हो चुके थे सीसीटीवी फुटेजेस हैं वो अब उन्हें कहीं से भी नहीं मिली है उन्होंने कुछ और कैमरे भी चेक किए हैं या तो वो लोगों ने फिर डिलीट कर दी हैं क्योंकि हर कोई चाहता है कि हम किसी भी मामले में ना फंसे या हमसे कोई पूछ गिछ ना हो तो फिलहाल इस हवाले से कोई क्ल्यू पुलिस को नहीं मिला है फ्लैट के नीचे एक दुकानदार भी मौजूद है जिससे कि हुमैरा सामान वगैरह डेली बेसिस पे लेती थी या जब भी फ्लैट में होती थी तो उससे सामान लेती थी उसका यह बताना है कि आखिरी दफा जब उसने हुमैरा को देखा था तो हुमैरा उसके पास सिर्फ लेने के लिए आई थी और सरफ लेके वो अपने फ्लैट में चली गई लेकिन उसके बाद वो कहाँ गई या क्या मामला है वो घर है या बाहर है उसका ये कहना है कि मुझे इस बारे में कुछ भी इलम नहीं है फाउल प्ले के बारे बात की जाए तो डीआईजी साउथ असद रजा का कहना है कि केमिकल एग्जामिनेशन रिपोर्ट के बाद ही कुछ फैसला किया जा सकता है कि ये क्या सारा मामला हुआ ये कत्ल है ये तबई मौत है या क्या सारा मामला है क्योंकि पोस्टमार्टम में कॉज ऑफ डेथ टाइम ऑफ डेथ का पता चल जाता है लेकिन चूंकि डेड बॉडी इतनी खस्ता हालत में थी इतनी बुरी हालत में डेड बॉडी आई थी कि ये जो चीजें पोस्टमार्टम में पता चल जाती हैं उनका पता चलाना नामुमकिन था और इसी वजह से जो पुलिस सर्जन है डॉक्टर सुमैया वो दोबारा से फ्लैट पे गई थी और पुलिस के साथ जाके क्राइम सीन को उन्होंने इसलिए चेक किया था कि जिस जगह पे डेड बॉडी पड़ी थी उन्होंने वहां से नमूने हासिल किए यानी जो डेड बॉडी की वहां पे गिरी हुई थी पड़ी हुई अजाब वगैरह के कुछ हिस्से वो तमाम चीजें वहां से कलेक्ट की गई उन्हें फ्रेंजी के लिए भिजवाया गया बालों के नमूने इसलिए भिजवाए गए हैं कि जो ड्रग वगैरह के हवाले से भी एक चीज कुछ लोग बता रहे हैं कि ड्रग का इस्तेमाल था तो उसके लिए भी ये चीजें अब देखी जाएंगी बालों के जरिए पुलिस का कहना है कि इसका पता चल जाता है अगर कोई ड्रग का इशू हो डीआईजी साउथ का ये भी कहना है कि क्योंकि बॉडी एडवांस स्टेज पर डिकम्पोजिशन की तरफ जा चुकी थी पोस्टमार्टम में चीजें वाजिया प्रॉपर नहीं हो सकी और जो डॉक्टर हैं सुमैया उन्होंने भी यही कहा है कि केमिकल एग्जामिनेशन के बाद कुछ चीजें हैं जो कि क्लियर होंगी और जो बॉडी पार्ट्स हैं मखसूस अजा हैं वो बिल्कुल खत्म हो चुके थे तो उन हिस्सों का कोई भी टेस्ट या कोई भी चीज जो है वो की ही नहीं जा सकती और इसके अलावा जो घुटने हैं या दिमाग का पिछला हिस्सा है वो बिल्कुल गल सड़ चुके थे जिसकी वजह से उनका मुआयना करना और उनके मायने से किसी चीज का सामने आना वो भी पुलिस का ये कहना है कि नामुमकिन नजर आता है लैपटॉप और एक मोबाइल नकारा निकले हैं वो ऑन ही नहीं हुए और ना ही उनके अंदर पुलिस को ऐसा लगता है कि कोई डेटा वगैरह मौजूद है दो मोबाइल फ्रांजी को भिजवा दिए गए हैं हमेरा अस्कर के पास एक आईफोन भी मौजूद है ये जिम ट्रेनर का बताना था जिसपे कि वो वीडियोस वगैरह भी बनाती थी तो उस उसका ये पुलिस को ये बताना है कि वो आईफोन जो है ज्यादातर वो ही इस्तेमाल करती थी लेकिन आईफोन उस कमरे में से नहीं मिला अब ये देखा जाएगा क्योंकि रिकॉर्ड वगैरह निकलवाया जा रहा है नंबर हासिल कर लिए गए हैं क्योंकि जो आईफोन में जो व्हाट्सएप जो चीजें चल रही थी क्योंकि एक बिरुने मुल्क के नंबर के ऊपर व्हाट्सएप बनाया गया है और दो जो हैं वो सिम के ऊपर बनाए गए थे तो आईफोन के हवाले से भी पुलिस तहकीकात कर रही है कि वो आईफोन कब तक ऑन रहा या क्या मामला रहा वो सारी चीजें में क्लियर होंगी हुमेरा का वकील पूरी पे गायब है ये वही वकील है जो कि 2019 से लेके 2024 तक फ्लैट के जो भी तनाजात चल रहे थे मालिक मकान के साथ तो हुमेरा के इस केस को वो देख रहा था लेकिन अब मई 2024 से समन वगैरह आ रहे थे अदालत से जो कि चस्पा भी हुए हैं दरवाजे पे लेकिन ये जो वकील हैं ये वकील साहब गायब हैं इनका कुछ पता नहीं है इन वकील साहब के बारे में कुछ लोगों ने इंफॉर्मेशन दी है कि ये सारे मामला देख रहे थे और कुछ जो रिकॉर्ड है अदालत का उसमें से भी इन वकील का पता चलाया गया है इनको भी तहकीकात में शामिल किया जाएगा कि इनकी जो क्लाइंट थी यानी कि हुमैरा वो अगर गायब थी या उनका कुछ पता नहीं था तो ये जो वकील साहब हैं इन्होंने इस हवाले से भी कोई ना तो रिपोर्ट दर्ज करवाई गुमशदगी की ना ही इन्होंने किसी को बताया डीआईजी साउथ का ये भी कहना है कि फ्रांसिक लेप को फ्राहम नमूनों में हमेरा के भाई का ब्लड सैंपल भी शामिल है भाई के ब्लड सैंपल से डीएनए की तस्दीक की जाएगी पोस्टमार्टम और फ्लैट मायने के दौरान फ्रांसिक माहरीन ने चार चार सैंपल्स लिए थे जांच से अदाकारा की मौत की की मौत वजह जानने कोशिश की जाएगी हुमैरा असगर को लाहौर टाउन के एक में दफन कर दिया गया था और इनके जो भाई हैं वो पहले तो ये कहते रहे कि हमें ना तो डेड बॉडी चाहिए और ना हमारा इसे कोई तल्लुक पासता है ना हमारा इसे कभी रहा हुआ है लेकिन बाद में वो डेड बॉडी भी लेने आए और अब उनकी जो चैट है वो भी सामने आ गई है जो कि सात अक्टूबर 2024 को उस वक्त हमेरा के साथ की गई यही वो आखिरी दिन था सात अक्टूबर का जब हुमेरा ने लास्ट सीन किया था और उसके बाद उसने अपना मोबाइल यूज नहीं किया अब वो ये आठ अक्टूबर को कोई मामलात हुए हैं या जो भी हुए हैं लेकिन वॉशरूम के अंदर कपड़ों की धुलाई का काम उस वक्त हो रहा था पुलिस का ये कहना है और इसके लिए जो मुलाजमा है उसको ढूंढा जा रहा है और ये जो वकील साहब हैं इनका भी पता चला लिया गया है इनको भी तहकीकात में शामिल किया जाएगा इसके अलावा एक डॉक्टर सारिम के हवाले से चीजें सामने आ रही थी कि उन्होंने इनको रेप का निशाना बनाते रहे वो और उनके वालिद भी अपने फार्म हाउस पे इस तरह की इनके साथ ज्यादती करते थे और फिर वीडियोस बना आसर लोगों के साथ कहते थे कि इनसे भी तलुकात कायम करें और उन्होंने इनको आइस और कोकेन और ये दीगर जो नशे हैं उनका डिक्ट भी किया था लेकिन इस लेटर के हवाले से कुछ चीजें सामने नहीं आई एक फेक लेटर था लेकिन ये एक बहुत बड़ा मामला है कौन है वो लोग जिन्होंने ये लेटर लिखा और तहकीकात को दूसरी तरफ ले जाने की कोशिश की पुलिस ने पांच रुकनी इस पे टीम भी तश्कील दी है जो कि के इस केस को उस वक्त सॉल्व कर पाएगी जब इसकी एग्जामिनेशन रिपोर्ट जो है वो आ जाएगी क्योंकि केमिकल एग्जामिनेशन में बहुत सी चीजें पुलिस का ये दावा है कि क्लियर हो जाएंगी सोमजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें बेलाइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे